ये देखिए भोर की बेला में पक्षियों को दाना देते हुए पक्षी भोर में आकर के अपने मधुर कलरव से मन को आनंदित करते हैं। और ये देखिए ये इस तरीके से पक्षियों का मधुर कलरव, इन पक्षियों का ये दाना चुगना मन को अति लुभाता है। ये देखिए ये गौरैया है, ये गौरैया आई और ये अपने दाना जो है इसने खाया और मन को गुदगुदाया। ये और ये समय के इतने पाबंद होते हैं, आप जिस टाइम पर दाने डालेंगे ना, पक्षी आप अपनी घड़ी मिला लीजिए, एग्जैक्ट उसी टाइम पर उसी स्थल पर वो अपनी चहचहाहट से आपको जागृत कर देते हैं कि हाँ समय हो गया, हमें दाना दीजिए। यही प्रकृति है और यही इनकी टाइम मैनेजमेंट है चिड़ियाओं का। और बड़े प्रेम से भिन्न भिन्न तरह की चिड़ियाएँ जो है अपना ये दाना चुग रही हैं। ये शायद इनकी भिनी भिनी आवाज़ भी आप सुन रहे हो। It is the natural and pleasant view of today's morning, and birds are singing sweet. मैं रिकॉर्डिंग पे चीना खान से सुधीर जोशी।